به سجل الأنبياء وأشرف المرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأكرمين الأفضلين وعلى من أحبهم وتبعهم بإحسان أجمعين إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون صدق الله العظيم الناظرین گرامی قدر ای ٹی وی اردو چینل کی جانب سے پروگرام نشر کیا جا رہا ہے جس کی غرض یہ ہے کہ ہم سلطان الہند خواجہ خواجگان حضرت سیدنا خواجہ معین الدین حسن سجزی چشتی اجمیری رحمت اللہ تعالی علیہ المعروف با حضرت خواجہ غریب نواز کی مقدس زندگی اور آپ کی تعلیمات اور آپ کے افکار و نظریات سے واقفیت حاصل کریں اور آپ کی جو امن و سلامتی راحت و آشتی چین و سکون اطمینان و قرار بخشنے والی تعلیمات ہیں آج پہلے سے زیادہ ان تعلیمات کی ضرورت ہے اور چونکہ حضرت سیدنا خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا عرس مقدس آ رہا ہے لہٰذا اس مناسبت سے یہ پروگرام پیش کیا جاتا ہے تاکہ معلومات ہمیں حاصل ہوں اور اس طرح سے اس پروگرام کے ذریعے سے ہمیں اولیاء کرام کی مقدس زندگیوں کا بھی پتہ چلے اور قرآن و سنت پر مشتمل ان کی تعلیمات کا بھی پتہ چلے تاکہ ہم اپنی زندگیوں کو سنوار سکیں اور آج بے چینی اور بد امنی کا جو دورہ ہے اس کو ہم امن و سلامتی کے پیغام سے کس طرح سے تبدیل کریں ہمارے سامنے اسوہ اور نمونہ رہے تو سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ حضرت خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ تعالی علیہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے برگزیدہ بندوں میں ہیں مقرب ولیوں میں ہیں جنہیں رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم نے اس دیار ہند میں ایمان اور اسلام کی شمع روشن کرنے کے لیے بھیجا تھا ویسے تو دیار ہند میں دو ہجری کے آغاز ہی میں ایمان اور اسلام کی شمع روشن ہوئی تھی اہل اسلام کا یہاں ورود ہوا تھا پھر اس کے بعد تین صدیوں کے بعد پھر آمد اسلام کا ایک عظیم تسلسل شروع ہوا تھا لیکن یہ محدود طریقے پر کام ہوا ویسے حضور پاک علیہ السلام کے خلفائے راشدین کے مبارک زمانے میں بھی ہندوستان کے ساحلی علاقوں میں اہل ایمان کی آمد ہوئی تھی آج بھی ان علاقوں میں ان کے آثار موجود ہیں لیکن مکمل طور پر بڑے پیمانے پر یہ مقدس کام ہونا تھا اس کے لیے رب العزت نے حضرت خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کا انتخاب فرمایا نگاہ رسول کریم علیہ الصلاۃ والسلام نے آپ کو نوازا اور امر ہوا حکم ہوا چنانچہ حکم مبارک سے آپ تشریف لائے 40 آپ کے ساتھ آپ کے احباب اور رفقا تھے مریدین و متوسلین تھے اور حضرت جب تشریف لائے دیار ہند تو کوئی ظاہری طاقت و قوت کا اظہار کرنے نہیں آئے کوئی اقتدار اور حکومت کے ذمہ داروں سے ٹکرانے نہیں آئے بلکہ امن و سلامتی کا پیغام پہنچانے عدل و انصاف پر مبنی حقیقت والی باتیں بتلانے تشریف لائے تاکہ جو لوگ مظلوم ہیں ان کی مظلومیت کی داستان سن کر ان کو آرام پہنچایا جا سکے بیوگان کی خبر گیری ہو یتیموں کے سروں پر دست شفقت پھیرا جائے پریشان حالوں کی پریشانی کو دور کیا جائے اور جو سچائی پر مبنی تعلیمات کے طالب ہیں متمنی ہیں متلاشی ہیں ان تک سچائی کے پیغام کو پیش کیا جائے دنیا والوں کو یہ بتایا جائے کہ تمہارا دنیا میں یہ قیام ہمیشہ کا قیام نہیں ہے عارضی چند روزہ قیام ہے اس دنیا کے بعد تمہیں ایک اور عالم کی طرف جانا ہے جو بھی دنیا میں پیدا ہوتا ہے عارضی زندگی لے کر آتا ہے پھر اس کے بعد ایک دن وہ اس دنیا سے رخصت ہوتا ہے پھر اس کے بعد کی زندگی جو ہوتی ہے وہ جزا و سزا کی زندگی ہے اس کے لیے تیاری کی جانی چاہیے اس کے لیے آدمی فکر کرے تو حضرت نے ایسی پاکیزہ تعلیمات نبی رحمت علیہ السلام کی تعلیمات خدائے واحد و احد کی تعلیمات پہنچانے کا عظیم بیڑا اٹھایا تشریف لائے
लोगों ने आपकी राह में रुकावटें डाली, परेशान करने की कोशिश की, लेकिन हजरत ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाहि ताला अलैह अल्लाह तबारक व ताला के सच्चे दीन की पाकीज़ा तालीमात पहुंचाने के लिए आए थे, आपने किसी के खौफ दिलाने से और किसी के परेशान करने से अपने अजीम मिशन को तर्क नहीं किया। मोहब्बत उल्फत से आप हक की बात बताते रहे। चुनांचे जब आप दिल्ली में तशरीफ लाए थे, आप लोगों को सच्चाई की बातें बतला रहे थे, सच्चाई का आपका किरदार लोग देख रहे थे, तो रफ्ता रफ्ता आपके करीब आते जा रहे थे और आपकी सच्चाई वाली तालीमात की वजह से मुतासिर होकर मुशर्रफ इस्लाम होते जा रहे थे। तो बाज़ लोगों ने, जिनकी तबीयतों में शर था, फसाद था, ये प्रोग्राम बनाया कि किसी न किसी तरह से इनका काम तमाम कर देना चाहिए। चुनांचे शरंगेज को उन्होंने पैसे देकर कहा, जाओ चुपके से और हजरत का सर कलम कर दो। वो शख्स बगल में खंजर छुपाए हुए आपकी खिदमत पे हाजिर हुआ, मोहब्बत का इजहार किया, अकीदतमंदों की तरह ही वो आपके पास बैठा, मौका देख रहा था कि जैसा मौका मिलेगा मैं आप पर वार करूंगा। हजरत ने उसके उस इरादे को भांप लिया और उससे मुस्कुरा कर फरमाया कि दुर्वेशों के पास दिल की सफाई से आना चाहिए। फिर उसके बाद फरमाया कि मियां, जिस काम के लिए आए हो वो काम पूरा कर लो, खंजर निकालो, गर्दन हाजिर है, हमारी गर्दन काटो। तो उसके दिल पर इसका गैर मामूली असर हुआ कि आप उसके इरादे को जब समझ चुके थे तो आपने ये नहीं कहा अपने चाहने वालों से कि देखो ये बुरी नीयत से आया है, इसको गिरफ्तार करो, इसको मारो, सजा दो, बल्कि आपने मुस्कुराकर फरमाया कि मियां, जिस काम के लिए आए हैं वो काम कर लो। तो आपकी ये मोहब्बत भरी गुफ्तगू उसके दिल पर ऐसा असर की कि आंख से आंसू बहने लगे और कांपना शुरू किया। बगल से जो खंजर लगाए हुए था उसको निकाल कर रख दिया और फौरन गुजारिश की कि हजरत, आप जो सच्चाई वाला पैगाम लाए हैं आप उस पैगाम को सुनाइए ताकि मैं भी उसको कबूल कर लूं। हजरत ने दावत दी, अल्लाह की वहदानियत की, नबी करीम अलैहिस्सलाम की रिसालत नबुव्वत की, सच्चाई वाले इस मुकद्दस दीन बरहक की, तो फौरन वो मुशर्रब इस्लाम हुआ। तो देखिए हजरत का तरीक़ेकार, मोहब्बत व उल्फत के साथ, अमन व राहत के साथ खल्क़े खुदा को खालिक से जोड़ना था, अल्लाह तबारक व ताला से उनके टूटे हुए रिश्ते को बहाल करना था। ऐसा ही तरीका आपने अपनाया, यहाँ तक कि अजमेर मुअल्ला में तशरीफ लाए और ये मुकद्दस सरजमीन पर आपने अल्लाह के सच्चे दीन की तालीम फैलाना शुरू की। अफकार के हवाले से दो चार बातें आपके गोश गुजार की जा रही है कि हजरत सैयदना ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाहि ताला अलैह की अफकार की बुलंदी का आलम क्या था, जरा देखें। वहां जब आप पहुंचे और एक मुकाम पर आप अपने अहबाब के साथ क़ियाम फरमा हुए, तो उसके बाद कुछ देर गुजरने के बाद कुछ लोग आए और आकर कहने लगे कि यहां बादशाह के ऊंट बैठते हैं, आप यहां न बैठें। तो आपने फरमाया, जमीन बड़ी कुशादा है, मकाम तंग नहीं है, ऊंट बैठते हैं तो बैठ सकते हैं, हम तो एक गोशे में एक कोने में बैठे हैं। तो उन्होंने इसरार किया कि नहीं, आप यहां से उठ जाएं, यहां बादशाह के ऊंट बैठते हैं। तो आपने एक जुमला कहा और वहां से आप उठे कि अच्छा, बादशाह के यहां ऊंट बैठते हैं तो बैठे रहें, हम उठते हैं। अब उसके बाद आप चले गए दूसरे मुकाम पर बैठे, ऊंट हज़्ब दस्तूर आए और वहां बैठ गए। फिर उनको उठाने का जब वक्त आया, उनके उठने का जब वक्त आया, तो वो ऊंट उठे नहीं। तो फिर खिदमत गुजारों ने ऊंट को उठाना चाहा, फिर भी नहीं उठे, जोर लगाया फिर भी नहीं उठे। बात समझ में आई कि बदुरवेश एक जुमला बोले थे कि अच्छा, ऊंट यहां बैठते हैं तो बैठे रहें, हम उठते हैं। तो अब जब ये बादशाह के पास बात गई तो कहा कि जाओ, ये लोग बड़े रहमदिल होते हैं, उनसे माजरत खाही करो। चुनांचे वो लोग आए और आकर कहा, हजरत आप माफ करें, हमने समझा नहीं है, हमने आपको तकलीफ पहुंचाई, आपको बैठने नहीं दिया, बहरहाल अब हालत यह है कि हमारे ऊंट नहीं उठ रहे हैं। तो हजरत ने फरमाया, जाओ जिसके हुक्म से वो बैठे हैं उसी के हुक्म से उठ जाएंगे। जब ये आपने फरमाया
तो वो ऊंटों के पास आए तो देखा कि ऊंट उठ चुके हैं। तो ये करामत देखी कि जबान में इतनी तासीर, बात में इतना असर कि एक जुमला कहे, दुआया कलिमात भी नहीं थे, खबर के अंदाज में कहा, इत्तला के अंदाज में कहा, एक बात कहने के अंदाज में कहा कि अगर बैठते हैं तो बैठे, हम उठते हैं तो जमीन पर हुक्मरानी हो रही है कि जमीन उठने नहीं देती है। तो क्या मुकाम है, कितनी ताकत और कुव्वत है। जादूगरों के पास भी ताकतें होती है बातिल कामों की वजह से, लेकिन ये ताकत उस पर भारी नजर आती है। तो कुछ समझबूझ वाले समझ गए कि रूहानियत के ताजदार मालूम होते हैं, इनके पास होना चाहिए। हम तो लोगों को कहते हैं तो लोग नहीं सुनते, यहां हाल यह है कि जमीन भी ताबेदारी कर रही है। यकीनन इनकी सोहबत हमारे लिए बड़ी अच्छी बात है, करीब बैठे आपकी बातें समझ में आने लगी, सच्चाई भरी बातें, मोहब्बत भरी बातें सुनते रहे, मुतासिर हुए, मुशर्रब इस्लाम होते गए। इस तरह से आपने प्यार और मोहब्बत से, उल्फत से उनको सच्चाई वाले दीन की तरफ मुतवज्जे किया। क्योंकि आज का दौर तो साइंस और टेक्नोलॉजी का दौर है, नई नई तरक्कियात पर लोगों को बड़ा नाज है और कहते हैं कि हमने इल्म के एतबार से इतनी तरक्की की कि यह तरक्की पहले दौर में कभी सुनी भी नहीं गई, सोची भी नहीं गई। तो मर्ज करना चाहते हैं कि जरा देखें अल्लाह के नेक बंदों की तरक्की भी देखें। हजरत ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह जब पानी पीना चाहते थे तो अपने खादिम को फरमाए, जरा जाओ अना सागर, तालाब में से कुछ पानी लाओ। जब वो लाने गया तो उन्होंने कहा कि नहीं, हम आपको पानी लेने नहीं देंगे। उन्होंने कहा कि इतना वसी तालाब है, थोड़ा सा पानी अगर हम लेते हैं तो कौन सा मसाला पेश आ रहा है, क्या हरज है। तो उन्होंने कहा जिद करते हुए कि नहीं, हम आपको पानी लेने नहीं देंगे, आपको पानी लेने से रोक दिया। तो वो खादिम आपके हजरत ख्वाजा गरीब नवाज से आकर अर्ज किए कि हजरत पानी लेने नहीं दिया गया। तो हजरत ने फरमाया अच्छा ठीक है, अपने कासे को ले जाओ और अनासागर की तरफ रुख करो और कहो कि ए पानी तो उसको ख्वाजा ने बुलाया है। तो वो कशकोल लेकर आए। अब आज मर्ज करना चाहता हूं कि कोई है ऐसा साइंसदान कि किसी कासे को दरिया की तरफ उसका रुख करे और कहे कि ए पानी तू इसमें आ जा, तो पानी आएगा? बिल्कुल नहीं आएगा। लेकिन हजरत ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह की कौन सी टेक्नोलॉजी थी, वो कौन सा इल्म था कि आपने फरमाया जाओ और अनासागर से कह दो तुम्हें ख्वाजा ने बुलाया है। और उस खादिम को भी कितना यकीन था, हजरत फरमाया है, बस गया और जाकर कहा कासे को बताकर कि ए अनासागर तुझे ख्वाजा ने बुलाया है। तो फिर वो अनासागर का जितना पानी था पूरा उस कासे में जमा हो गया। कौन सी पाइपलाइन का इंतजाम था, किस तरह से पानी उस कासे में आया होगा, अकल से सोचे तो बात समझ में आती नहीं। लेकिन मानना पड़ेगा कि अल्लाह अपने नेक बंदों को वो ताकत और कुव्वत अता फरमाता है, वो रूहानियत अता फरमाता है कि जिसकी बदौलत उनसे वो काम होते हैं जो आम इंसानों से नहीं हो पाते। तो चुनाचे हजरत के हुक्म पर वो जब कहा तो पानी पूरा कासे में आ गया, और जब बुलाया तो सोचिए पानी आया, तो पानी पूरे तालाब का जब आया तो सोचिए क्या वो पानी जब कासे में आ रहा था तो किसी को उसने बहाकर नुकसान पहुंचा दिया, किसी को बहा ले गया, कोई गर्क हो गया? जी नहीं, पूरा पानी बड़ी सलीके के साथ, बड़ी उमदगी के साथ कासे में जमा हो गया। न एक कतरा इधर गिरा, न एक कतरा उधर गिरा, न किसी और के ऊपर पड़ा, न किसी और को नुकसान पहुंचाया। वो आया हजरत के पास, कासे का पानी पेश कर दिया। अब पूरा का पूरा अनासागर खुश्क हो चुका, बल्कि एक रिवायत में यहां तक आता है कि और मजीद जो कुएं कुंटे थे वो भी खुश्क हो गए। वो लोग परेशान हो गए कि हमने उनको पानी लेने से रोका, लेकिन मुसीबत अब ये आई कि हमारे लिए भी पानी बाकी ना रहा, हमारे लिए भी कोई जिंदगी का सामान ना रहा। अब ऐसी सूरत में तय ये किया कि नहीं, जाकर उनसे माजरत खही करनी चाहिए, माफी मांगनी चाहिए, और बड़े रहमदिल होते हैं, जरूर माफ करेंगे। तो माफी के साथ जब बंदे ने वहां हाजिरी दी और उस खादिम ने कहा बादशाह के पास से उसके नुमाइंदे में कि देखिए हमसे जो कसूर हो गया आप हमारे कसूर को माफ कीजिएगा, और ये जो अनासागर खुश्क हो चुका जिसके नतीजे में मखलूक परेशान होती है, तो हजरत ने फरमाया जाओ बाबा ये कासे का पानी उंडेल दो। जब गए तो वो कासे का पानी जैसे ही अनासागर में उंडेले फिर वो पूरा तालाब भर गया। अब आप गौर कीजिए हजरत ने कौन सा करतब दिखाया था, कोई जादू था, न कोई दुनिया का कोई मकर था, न कोई दुनिया की चक्कर थी, न कुछ था। अल्लाह पाक की बंदगी करते थे इखलास के साथ, और अल्लाह पाक का कुरान मजीद में वादा है कि रब्बुल आलमीन फरमाता है वलकद कतबना फिस ज़बूरी मिन बादी ज़िक्री अन्नल अर्ध यरिसुहा इबादी यस्सालिहून, और हमने आसमानी किताबों में लिखने के बाद, लोहे महफूज में लिखने के बाद
तमाम आसमानी सहाइफ में और इस किताब में भी ये लिख दिया है अन्न अर्दा यरिसुहा इबादियस सालिहून कि हमारी जमीन के वारिस हमारे नेक बंदे होते हैं। तो अल्लाह अपने नेक बंदों को जमीन में भी इख्तदार अता फरमाता है। जाहिरी इख्तदार खा किसी का भी क्यों ना हो, लेकिन रूहानी एतबार से, बातिनी एतबार से अल्लाह अपने प्यारों को इख्तदार मरहमत फरमाता है। देखिए, जाहिरी एतबार से हुकूमत तो पृथ्वी राज की थी, लेकिन हजरत ख्वाजा गरीब नवाज के बातिनी अम्र का मामला यह है कि हुक्म फरमाते हैं तो अना सगर कासे में आता है, फिर हुक्म देते हैं उडेल दो, तो फिर वो जो कासा उडेलते हैं तो पूरा का पूरा अना सागर पानी से भर जाता है। तो ये हजरत की जब करामत देखी तो बात समझ में आई, हम भी इंसान लेकिन हम ये ताकत नहीं रखते, ये पावर नहीं रखते। इतनी ताकत है देखने को, कोई ऐसा वहां लश्कर नहीं है, कोई फौज नहीं है, लेकिन सिर्फ हाथ में तस्बीह है, मुसल्ला है, कुरान का नुस्खा है, नमाजें पढ़ी जा रही है, खुदा का जिक्र किया जा रहा है, कोई शोर शराबा नहीं, कोई किसी पर तनकीद नहीं, कोई किसी की दिल आजारी नहीं, उल्फत भरी बातें कह रहे हैं, चाहने वाले हैं कि बड़े मोहब्बतों के साथ अदब एहतराम के साथ उनकी खिदमत में हाजिर है और हजरत अल्लाह की बात बतलाते हैं, अल्लाह के हबीब की बात बतलाते हैं और प्यारी प्यारी बातें सुनते हैं। हलावत ऐसी, मिठास जुबान में ऐसी, अगरचे के जबान वहां के लोग जो बोलते थे, हजरत जो बोलते थे, जाहिर सी बात है कि जबान का तफावत था, मगर बात में इतनी हलावत थी कि दिल पर उसका गहरा असर होने लगा। फिर अल्लाह ने कुदरती तौर पर अपने फजलो करम से आपको वो शान अता की कि वो जिस जबान में बोलते थे उसी जबान में आपने भी बोला, जिसके नतीजे में किरदार से मुतासिर हुए, तरीके से मुतासिर हुए, शीरी गुफ्तार से और अच्छी प्यारी प्यारी बातों से मुतासिर हुए। नतीजा यह हुआ कि इस्लाम फरोग पाता रहा, मुशर्रफ इस्लाम होने वालों की तादाद में इजाफा होता रहा। यह हजरत सैयदना ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाहि ताला अलैह का तरीक़ेकार रहा और आपका मामला यह था कि नमाज फजर के बाद इशराक तक जिक्र अस्कार में रहते, इशराक पढ़ते, फिर आप जाते, जो बेवा होती उसके घर आप गल्ले का इंतजाम करते, जो यतीम होते उनकी जरूरियात की तकमीला करवाते, जो परेशान हाल होते उनकी परेशानियों को दूर करते। और आपकी खानकाह शरीफ में मामूल था, लंगर है कि चल रहा है, लोग आ रहे हैं, क़याम करना चाहते हैं तो रहमी की इजाजत, खाने के लिए उनके इंतजाम, कहाँ से इंतजाम हो रहा है। खादिम कहता हजरत अब गल्ला खत्म हो रहा है, इंतजाम होना चाहिए, मुसल्ले को आप हटाते, उसके नीचे से निकाल कर देते, फरमाते जाओ आप खर्च करते चले जाओ। अल्लाह तबारक व तआला का कुरान मजीद में जो इरशाद है, वह यत्तकिल्लाह यजअल लहू मखरजा व यरज़ुकहु मिन हैथु ला यहतसिब, जो अल्लाह ताला से डरता है अल्लाह ताला उसके लिए मुश्किल से निकलने का रास्ता बनाता है और उसको वहां से देता है जहां उसका ख्याल भी नहीं जाता, जहां उसका गुमान भी नहीं जाता। हजरत ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह यकीनन हर गरीब को नवाजते हैं, हर परेशान और मिस्कीन की मदद फरमाते हैं। क्यों? ये फिक्र आपको कहां से मिली? औलिया अल्लाह के बारे में कुरान मजीद में अल्लाह ने फरमाया, आगा रहो, अल्लाह के वलियों को ना कोई खौफ है और ना वो गमजदा होते हैं। और ये कौन होते हैं? जो ईमान रखते हैं, तकवा की जिंदगी बसर करते हैं। ईमान का तकाजा, तकवे की जिंदगी का तकाजा क्या है? कि खुद ही खा के पी के चैन से रहे? जी बात खत्म इस पर नहीं होती, हर एक की मदद की जाए, हर परेशान हाल की परेशानी को दूर की जाए, क्योंकि रसूल पाक अलैहिस्सलाम ने तालीम दी है, वल्लाहु फी औनिल अब्दी मा दाम अल अब्दु फी औनि अखी, और अल्लाह अपने बंदे की मदद में उस वक्त तक रहता है जब तक बंदा अपने भाई की मदद में होता है। नबी करीम अलैहिस्सलाम बिला लिहाज मजहब व मिल्लत तमाम इंसानियत को अमन व सलामती पहुंचाने की तालीम दिए। मोमिन की तारीफ आपने कितनी प्यारी बतलाई, फरमाया वल मुमिनु मन अमिनहु अन्नास अला दिमा अम्वालिहिम, कामिल मोमिन वो है कि जिसकी वजह से तमाम इंसानियत के जान भी महफूज रहे, माल भी महफूज रहे। देखिए मुसलमान सिर्फ मुसलमान के लिए ही नफा बख्श न रहे कि सिर्फ उसका फायदा मुसलमानों ही को मिल रहा हो, फरमाया मुसलमान सारे इंसानी तबकात को फायदा पहुंचाता हो, तमाम नस्ल इंसानी को फायदा पहुंचाता हो, खा मुसलमान हो, खा गैर मुस्लिम हो, चाहे यहूदी हो, चाहे ईसाई हो, चाहे हिंदू हो, चाहे मुशरिक हो, चाहे सिख हो, खा किसी भी मजहब का क्यों ना हो, बहिसियत इंसान के उसकी कोई तकलीफ है तो अपनी तरफ से उसकी तकलीफ दूर करने की कोशिश की जाए। अल्लाह के हबीब पाक अलैहिस्सलाम का ये इरशाद निगाहों के सामने था, अल खल्क इयालुल्लाह, लोगों सारी मखलूक अल्लाह का कुंबा है, अहब्बुल खल्क इलल्लाह मन अहसन इला इयालिही, अल्लाह की मखलूक में सबसे बढ़कर अल्लाह का प्यारा वो है जो उसकी मखलूक पर एहसान करता हो, खैरुन नास मन यनफउन नास, सबसे बेहतर इंसान वो है जो और लोगों को फायदा पहुंचाता हो। हजरत ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह में अपने वजूद से सबको फायदा पहुंचा
पहुंचाया, अपने बेगाने सब आपके पास आकर फैज उठाते जा रहे हैं, नफा हासिल करते जा रहे हैं, और जिसकी बात समझ में आती है, जो आपको समझता है, आपकी बात को समझता है, मुशर्रफ इस्लाम होता है। अगर कोई मुसलमान नहीं होता तो जबरदस्ती से मनवाया नहीं जाता, उसको मुसल्लत करके इस्लाम उसके ऊपर डाला नहीं जाता, हक की बात बताई जाती, कबूल कर लिया सआदत है, नहीं कबूल किया तो नफरत भी नहीं, कुदूरत भी नहीं, उसको दूर भी करना नहीं है, झिड़कना भी नहीं है, वही उल्फत के साथ समझाना है। भूखा है तो खिला रहे हैं, नंगा है तो कपड़े पहना रहे हैं, परेशान हाल है तो परेशानी दूर कर रहे हैं, अगर बीमार है तो तीमारदारी हो रही है, परेशानी किसी भी किस्म की खत क्यों ना हो उस परेशानी को दूर करते हैं। वजह क्या है? हुजूर पाक अलैहिस्सलाम की तालीम यही है। अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम जिस वक्त गारे हिरा से अल्लाह के पैगाम को लेकर हजरत बीबी खदीजा रजी अल्लाह उन्हा के पास आए और अल्लाह का पैगाम सुनाए तो क्या कहा था हजरत खदीजा रजी अल्लाह उन्हा ने, उम्मुल मोमिनीन ने कहा था, कल्ला वल्लाहि ला युख्ज़िक अल्लाह अबदा, इन्नका लतसीलुर रहीम व तहमिलुल कल व तुक्सिबुल मअदूम व तक़्रिज़ ज़ैफ व तुईनु अला नबाई बिल हक़, कि हरगिज़ आप फिक्र न करें, हुजूर अल्लाह आपको बेबदन नहीं रखेगा, आप रिश्तेदारों के साथ सलूक करते हैं, नातवा लोगों का बोझ उठाते हैं, जो लोग परेशान हाल है उनकी परेशानियों को दूर करते हैं, हक की राह में जो मुसीबतों में मुबतला होते उनकी मुसीबतों को दूर करते हैं, मेहमानों की ज़ियाफ़त करते हैं, तो दर्दमंदों के लिए आप यकीनन गमजदा लोगों के दर्द और गम को बांटने वाले हैं, आपकी ये शान है, आप चारा साज़े दर्दमंदा हैं, आप बेवाओं के लिए सहारा हैं, यतीमों के दस्तगीर हैं और ज़ईफ़ों के मावा व मलजा हैं। तो यही उस्वा हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम का हज़रत ख्वाजा गरीनवाज रहमतुल्लाह अलैह ने अपनाया, जिसके नतीजे में दुख भरी इंसानियत को अमन मिला। आज इस प्रोग्राम पेश करने के पीछे ये भी अहम नीयत और गरज है कि आज इंसानियत टूट रही है, आज अदल का, इंसानियत का, इंसाफ का, अखलाक का, मुरूबत का फुकदान होता जा रहा है, आपस में एक दूसरे के लोग खून के प्यासे होते जा रहे हैं। जरूरत इस अम्र की है कि हजरत ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह की वो मोहब्बत भरी तालीमात जो कि अमन सलामती पर मबनी तालीमात है फैलाया जाए और बताया जाए कि दुनिया वालों तुमको अपने इस दुनिया में अमन सलामती के साथ रहना है, एक दूसरे के जज्बात की कदर करनी है। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम की सी तालीम को आपने पहुंचाया, हक की दावत दी लोगों को, हक की बातें बतलाई, लेकिन जबर और तशद्दुद के साथ नहीं। अल्लाह हमें तौफीक अता फरमाए।